हे गाइस, मैं आ गई हूँ मीशो के यूनिक प्रोडक्ट को लेके। आज मैंने वीडियो एम्पलीफायर ऑर्डर की है 307 के। ये होती क्या, मैं आपको बताती हूँ। जैसे आप मूवी थिएटर्स में मूवी देखते हो ना, बड़ी पिक्चर्स के साथ, घर बैठे भी आप ये लुत्फ़ उठा सकते हो। तो बेसिकली ये होता है क्या है, इस पे एक मोबाइल स्टैंड होती है, एक स्क्रीन होती है। तो वीडियो चला के आप मोबाइल स्टैंड पे मोबाइल प्लेस कर सकते हैं एंड ये स्क्रीन पे आप वो वीडियो बड़ी पिक्चर्स पे देख सकते हो। मैंने तो अपने तरफ से पूरी ट्राई की आपको बेस्ट वे से दिखाने की, बट मैं सच में बताऊं, असलियत में तो ये और भी बड़ी लग रही थी। तो आप इस प्रोडक्ट को ज़रूर ट्राई कर सकते हो। ओके, बाय।